नमस्कार दर्शक बंधु प्रियास किचन ने आपण मानक अनेक अनेक स्वागत। दर्शक बंधु आगक सावित्री ब्रत आसवाक जाऊँगी तो खास से मुझे आपण मानक गोटे स्पेशल शरबत तैयारी करके देखेबी। व्रत उपवास रे शरबत आम देह को बहुत एनर्जी दे थाए। तेबे आपण ये शरबतर रेसिपी को देखापी भिडियोटी को फुल वॉच करंतु। आशा करी कि रेसिपीटी आपण मानक भल लगिबो। भल लगिले प्लीज वीडियोटी को लाइक करेंगे, सांग मान सहित शेयर करेंगे। चैनल नुआ थे प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने। ताऊ डेरी न करिकी एबे आसते शरबत केमिति तैयारी होची सेटा प्रथमे जानि नेबा। शरबत बनवाई आमको यही सब सामग्री दरकार। प्रथमे देखो मुझे नहीं गोटे कप फ्रेश दही ग्राम्स जदि कहि तेरे 200 ग्राम दही अच्छी। आउ गोटे नड़िया को कोरिकी नहीं, आउ गोटे डालिम को छड़े नहीं, ता सहित किसी आइस क्यूब बा बरफ खंड नहीं। आउ मीठा पे नहीं एठारे 2 बड़ चामच गुड़ बा आपण चीनी नहीं पारे। आउ 100 ग्राम नहीं एठारे सबुज अंगूर, आउ ता सहित 5टी नहीं पाचिला कदली। आउ एबे देखंतु गोटे बड़ चामच बा 20 ग्राम काजू को नहीं, आउ गोटे छोट चामच बा 15 ग्राम हम किसमिस को नहीं, आउ बढ़िया फ्लेवर पाइका गोटे छोट चामच गुजराती गुंड नहीं। आउ एबे देखंतु नहीं एठारे महू आकु पाखापाखि गोटे छोट चामच भाया यूज करवा। एतिकी सामग्री आमको दरकार शरबत पाई। एबे चलतु शरबत बनवा प्रोसेस स्टार्ट करवा। से देखो प्रथमे मुझे अंकुर आ कदली नहीं जाइए। अंकुर को आम टे छोट छोट रखिकी काटी नेबा माने 2 खंड करिकी। सावित्री व्रत पाई मु पूर्वर सागु पना आ मुग चाकटर रेसिपी तैयारी करके आपण मानक देखी। जदि से सब को देखिए चाहते तेबे ए वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे तार लिंक दे देछि, सेठी क्लिक करके आपण माने देखि परिबे। तो अंगूर को काटी सारा परे मु काटी देबे कदली को। कदलीर क्वांटिटी टिके अधिक रखिबे, शरबतर टेस्ट बहुत भल आसीबो। मुझे जहाँ भी सब फ्रुट्स यूज करिछि सेमती किसी परफेक्ट अमाउंट नहीं। आपण निज हिसाब रे फ्रुट्स रो क्वांटिटी कम अधिक करके नहीं पारिबे। तो फल कटाकटी सरीगला परे एबे आसंतु आमे गोटे मिक्सिंग जार नहीं कि सेथिरे देबा दही। खट्टा दही व्यवहार करवानी, आमे शरबत पाई पूरा फ्रेश दही यूज करवा। तो दही को दे सारा परे सेथिरे एबे आमे अंगूर आ कदली को दे देबा जहाँ को आमे काटिकी रखिथिले। जदि आपनको मोर ये रेसिपी एबे चाहे भल लगुची तेबे को लाइक करेंगे, सांग मानक सहित शेयर करेंगे। चैनल नुआ थे प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने आ पाखरे छोट बेल आइकन ऑल ऑप्शन क्लिक करेंगे जहाँ द्वारा मो अपलोड करथि आम समस्त वीडियो नोटिफिकेशंस आपण सर्वप्रथमे पाई परिबे। कदली आ अंगूर को दे सारा परे सेथिरे एबे आमे नड़िया कोरा को दे देबा। सब नड़िया कोरा को एठी दबानी अल्प किछि रखिबा गार्निशिंग पाई। पाखापाखि 3-4 चामच भाया रखिकी बाकी सब को एथिरे दे देबा। नड़िया कोरा को दे सारिकी एति को नेकी फास्ट खाली ग्राइंड करके आन देबा। जेहेतु मिक्सिंग जार फुल होगला से आपण सबको एका सह देखी ग्राइंड करि परिबे। एठी एबे देखंतु आको ग्राइंड करके आनिदेली। एबे सेथिरे ड्राई फ्रूट्स को देबा माने काजू आ किसमिस को। आपण चाहिले एथिरे आलमंड आ चेरी कोली को नहीं पारिबे, किंतु एथिरे पकेकी ताको ग्राइंड करिबेनी, काटिकी नेबे। एबे सेथिरे गुजराती गुंड को पकेबा आउ सेथिरे एबे गुड़ को ऐड करिबा। शरबत केतिकी मीठा रहिबो से हिसाब रे आपण माने गुड़ किंबा चीनी देबे। एबे सेथिरे देबा डालिंबर मंजी, बहुत सारा दबानी अल्प ही देबा। आउ ता सहित एठी एबे महू को ऐड करिबा। महू देले एथिरे गोटे अलगा टेस्ट आस्ताए। तो सबू सामग्री को ऐड कर सारा परे सेथिरे एबे लास्ट को ऐड करिबा आइस क्यूब। आपण सबू जिनस को देखिकी एथिरे आइस क्यूब को देबे, बस अल्प ही देबे, अधिक देबेनी नले पानी हाइजिबा टेस्ट भल आसीबनी। वर्तमान आमे आको पूरा प्लेन रखिकी ग्राइंड करके आनीदेबा। ग्राइंड कला बेले जदि अधिक बलिया लगुची तेबे ठंडा पानी किछि देकी ग्राइंड करि परिबे। एइठी एबे देखंतु आकु मु पूरा प्लेन करके ग्राइंड करनेली। आउ जेमती कि आपण माने देखि पारथिबे हमर एठी शरबतटा एमती बलिया कि तयारी हेछि।
तो बर्तमान आमर सावित्री व्रत पर स्पेशल हेल्दी आ मन शांति है भाई सरबत पूरा पूरी तैयारी जाइए। 2टी ग्लास नहीं कि से भी सरबत को देदेबा। आ मुझे सब सामग्री नहीं ग्लास रे पाखापाखि 6 जन पी पारे। गार्निशिंग पाई मुझे टिके नड़िया कोरा अंगूर डालिंब आ काजू रखी दौची। तो सही दिन आपण मैंने सरबत को निहाती भाव ट्राए करंतु। पी सारापर केमती लगुच मत कमेंट सेक्शन में निहाती भाव जनइबे। भल लगी प्लीज वीडियोटी को लाइक करेंगे, सांग मान सहित शेयर करेंगे। चैनल नुआ थे प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने आ पाखे छोट बेल आइकन ऑल ऑप्शन क्लिक करेंगे जहाँद्वारा मो अपलोड करथिबा मो समस्त वीडियो नोटिफिकेशंस आपन सर्वप्रथमे पाई परिबे। तेबे आज पाई रोजी पुणी आसीबी नुआ एक रेसिपी नहीं कि से पर्यंत रही। लव यू ऑल, जय जगन्नाथ।